एक बार की बात है, एक छोटा सा तोता था जिसका नाम मिक्कू था। मिक्कू अपनी जिंदगी काफी मजेदार तरीके से जीता था। हर सुबह वो अपनी छोटी सी झोली में बैठकर सभी प्यारे प्यारे शब्दों को दोहराता, जैसे हेलो, गुड मॉर्निंग और मिक्कू मिक्कू। एक दिन मिक्कू को एक काम मिला। वो अपने दोस्तों को सबसे ज्यादा प्यारा और जबरदस्त गुनगुनाने वाला गाना सिखाने का काम था। मिक्कू ने अपनी सबसे प्यारी आवाज में गुनगुनाया और सभी दोस्तों को इतना अच्छा लगा कि वो सब उसके साथ मिलके गुनगुनाने लगे। तब से मिक्कू हर